आज हम बात करेगा एक्सेल 90 के ऊपर। MI मेडिसिन इन्फॉर्मेशन A to Z चैनल पे। आज हम बात करेगा XL 90 के ऊपर। XL 90 प्लस ये हो गया आपका 100 ml का बोतल और इसका प्राइस है 110 रुपये। ये DWD कंपनी का बोतल है। ये कफ सिरप का बोतल है। ये आपको डॉक्टर दिया था हमको, ले ये बहुत अच्छा दवाई है, आप लोग भी यूज़ कर सकते हैं। ये है हम कफ सिरप, खांसी का दवाई। और इधर इसको कैसे खाना है, इधर तो लिखा है कि एस डायरेक्ट बाय द फिजिशियन, मतलब डॉक्टर की सलाह लेके खाने के लिए बोला है। तो आप लोग भी अगर इस्तेमाल करने से पहले एक बार ज़रूर डॉक्टर की सलाह लेके इस्तेमाल करें। अपना मर्जी से जो भी दवा मत खाइए। ये बहुत अच्छा दवा है कफ सिरप का, आप लोग भी यूज़ कर सकते हैं। यही था इसका वीडियो। अगर अच्छा लगे वीडियो, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय।